आज एक दिन फ्रिज खराब होने की वजह से इतना कुछ करना पड़ जाएगा ये नहीं सोचा था। तो आज दोपहर के 12 बजे मैं जैसे ताऊ के घर पे जाता हूँ, देखता हूँ कि वहाँ पे तो फ्रिज खराब हो चुका है और मिस्त्री भी आ चुका है फ्रिज को सही करने के लिए। और इसके अंदर एक गलती कर दी, बर्फ निकालने के लिए पेचकस का यूज कर लिया और यहाँ पे एक छेद भी हो गया, जिसके चलते ये लीकेज हो गया और ये खराब हो गया। और अभी इसके अंदर बेल्डिंग कर दिया है और इतने से बेल्डिंग के लिए 500 रुपए का चार्ज लग गया, क्योंकि ये बेल्डिंग काफी ज्यादा बारीकी से करना होता है और बहुत सारा टाइम लगाने के बाद में फ्रिज चालू हो जाता है। -35 डिग्री, -36 डिग्री इस तरीके से रीडिंग दिखा रहा है। इसका मतलब ये इसे चल चुका है। आप भी ध्यान रखना, पेचकस से बर्फ निकालने की गलती कभी ना करें। और मिस्त्री और अनिल भैया ने मिलके फ्रिज को अंदर रख दिया और सेट ना आने की वजह से नीचे टाइल के टुकड़े लगा दिए। राधे राधे।